हाय गैस, नमस्ते, गुड आफ्टरनून। आप देख रही है अमन देश फैमिली ब्लॉग्स। और आप आज है वीडियो करना एक। और आज है हम मछली पकड़ने के लिए गए हैं। और आज अभी और दोनों में से स्टार्ट किया और अभी पानी उठा रहा हूँ और आप लोग को मैं दिखाना चाहती हूँ। आप लोग देखिए और लाइक करो और सब्सक्राइब करो और शेयर एंड कमेंट करो। दोस्त देखिए, इस जगह में हम अभी मछली पकड़ने वाला हूँ। और देखिए ये है पानी ऐसे उठा रहा हूँ, दोनों मशीन लगा हुआ है। अभी हमारा भाई खाना खा रहा है। ये देखिए हम 4 आदमी गया है यहाँ पर मछली पकड़ने के लिए। तो देखिए इस जगह में हम अभी पानी उठा रहा हूँ। खाना खा रहा है अभी। यहाँ पे दोनों मशीन लगा हुआ है। ऐसा जगह है, मछली तो बहुत है यहाँ पर। वहाँ पे दोनों भाई मछली पकड़ रहा है। तो देखिए अभी हमारा भाई फिर से पानी फेंक रहा है। देखिए दोस्त, हमारा भाई मछली पकड़ रहा है, अभी शुरू किया है। देखिए अभी यहाँ पर अभी मछली पकड़ रहे हैं हमारा भाई लोग। और इसमें मछली बहुत है, लेकिन अभी पानी हो गया बहुत। ये है चिंगड़ी, छोटे छोटे चिंगड़ी वाला। ये बहुत टेस्ट है, बहुत खाने के लिए बहुत अच्छा लगता है। देखिए पकड़ने में मछली बहुत है, सारी चीज है। देखो कौन सा देखा तो खाने में बहुत स्वादिष्ट है। अच्छा स्वादिष्ट देखिए इतनी सारी मछली पा चुके हैं हम और है। और अभी I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been, tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and be